شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد میرے اسلامی بھائیوں بہنوں چھوٹے بچوں اللہ تعالیٰ سے ہم سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح ہم کو یہاں جمع فرمایا ہے اللہ جنت میں بھی ہم کو ایسے ہی جمع کرے اللہ ہم سب کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش ہم سب کو عطا فرمائے سنت کے مطابق زندگی گزارنے کا طریقہ عطا فرمائے آمین گزشتہ درسوں میں ہم نے سنا کہ مشرکوں نے کیسے کیسے حربے استعمال کیے کیسے کیسے مسلمانوں کو تنگ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کے ٹائٹل سے لقبوں سے نوازا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے عزتی کی اور مسلمانوں نے مجبور ہو کر ایتھوپیا کی طرف ہجرت کیا لیکن ان تمام کوششوں کے باوجود اسلام پھولتا گیا بڑھتا گیا اسلام کے اندر یہ خاصیت اللہ نے دی ہے کہ وہ جتنا ہم جتنا مشرک اسے دباتے ہیں وہ اتنا پھولتا ہے تو اسی لیے آپ انٹرنیٹ میں دیکھیں گے کہ فاسٹسٹ ریلیجن یعنی سب سے زیادہ پھیلتا ہوا مذہب اگر کوئی ہے تو وہ اسلام ہے اسی لیے کافر نہیں چاہتے کہ اسلام پھیلے اسلام پھولے وہ نہیں چاہتے ہیں تو اس کے بعد انہوں نے ایک کام ایسے کیا کہ سارے مل کر پھر ایک بار ابو طالب کے پاس گئے ابو طالب کے پاس جا کر انہوں نے کہا کہ ابو طالب اپنے بھتیجے کو روکیے تمہارے بھتیجے ایسے ہی ہیں ہمارے معبودوں کو گالیاں دیتے ہیں اور ہماری عقل کو حماقت زدہ کہتے ہیں ہم بے عقل ہیں ایسی باتیں کہتے ہیں اور ہمارے خداؤں کی عیب چینی کرتے ہیں آپ روک دیجئے ورنہ ہم ایسی جنگ چھڑیں گے اس جنگ میں ایک ہی گروپ باقی رہے گا سمجھ میں آئے آپ ابو طالب کے سامنے مکے کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایسی جنگ ہم چھیڑ دیں گے دونوں میں سے کوئی ایک ہی باقی رہیں گے ایک کا صفایا ختم ہو جائے گا تو ابو طالب نے اس کو بہت سنجیدہ لیا بہت سنجیدگی سے لیا کہ اب معاملہ آگے بڑھ گیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلائے بلا کر کہا کہ دیکھو قوم لوگ کے لوگوں نے ایسی ایسی باتیں کہی ہیں قوم کے لوگ میرے پاس آئے تھے ایسی ایسی باتیں کہی ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو احساس ہوا کہ اب چاچا بھی کمزور پڑ گئے اب تک ابو طالب کیسے تھے بالکل ٹھہرے ہوئے تھے اب ان کو احساس ہوا کہ اب چاچا بھی کیا ہو گئے ہیں کمزور ہو گئے ہیں تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہا کہ اگر یہ لوگ میرے سیدھے ہاتھ پر سورج اور دائیں ہاتھ پر چاند بھی رکھ دیں گے تو میں اپنا جو کام ہے اسے چھوڑنے والا نہیں ہوں تو اسلام ہمارے پاس ایسا نہیں ہے کہ کسی کی باتوں میں آ کر ہم اپنا مشن چھوڑ دیں اپنا کام چھوڑ دیں اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو آ گئے دیکھا کہ ابو طالب بھی اسی بات کے دی آنکھوں سے آنسو آ گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو پڑے جب جانے لگے تو ابو طالب کو احساس ہوا کہ شاید میں نے کچھ غلط کہا ہے تو ابو طالب نے کہا کہ بھتیجے ادھر آؤ تو ہمیشہ یاد رکھیے جو خاندان کے بڑے ہیں اپنے بچوں کا لحاظ کرنا چاہے چاہے آپ نانا ہو دادا ہوں وہ بچوں کے لیے بہت بڑا سپورٹ ہوتا ہے ایک پہاڑ کی طرح ہوتے ہیں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ باپ خود اپنے بیٹے کی بات نہیں کرتا کچھ باپوں کی بیماری ہوتی ہے اپنے بیٹے سب سے نکمے ان کو نظر آتے ہیں پڑوسی کا بچہ اچھا نظر آتا اس کا بچہ اچھا نظر آتا اپنے بچے سب سے نکمے نظر آتے کیا صحیح بولتا نہیں بولتا اس کا بیٹا ایسا ہے اس کا ارے تو تیرے بیٹے کو دیکھ ہاں دوسرے کے بیٹے سے کیا لینا ہے تو یہی تو ہمارا جنازہ اٹھائے گا تو اپنے بچے جیسے بھی ہیں اس کی اصلاح کی فکر کریں
मैं भी इसी करता हूं, लेकिन मुझे बाद में एहसास हुआ कि ये चीज ज्यादा फायदेमंद नहीं, ये चीज ज्यादा सूदमंद नहीं है कि आप हमेशा दूसरों के बच्चों की तारीफ करते रहे, अपने बच्चे को निकम्मा बनाते रहे कि तू क्या है, देख उन्हें कैसा है, उन्हें कैसा है, उन्हें कैसा है। बोला कि नहीं, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत अबू तालिब ने देखी तो अबू तालिब ने क्या कहा, जो चाहे कहो, अल्लाह की कसम मैं तुम्हें कभी भी किसी वजह से छोड़ नहीं सकता, तुम जो चाहे कहो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने अरबी में अशार कहे, वल्लाहि लन यसलू इलैका बिजमईहिम हत्ता वसद फित तुराबि दफीना فاصدع بما بأمرك ما عليك غضابة وابشر وقر بذاك منك عيونا وقر بذاك منك عيونا। ابو طالب نے کہا کہ والله لن يصلوا اليك بجمعهم محمد صلى الله عليه وسلم, وہ پوری جماعت مل کر بھی تمہارا کچھ بگاڑ نہیں سکتے ہیں, حتى وسد في التراب دفينا, مجھے قبر میں ڈالنے کے بعد ہو سکتا ہے کچھ کر سکیں, لیکن جب تک میں زندہ ہوں तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ेगा, इतनी गारंटी अबू तालिब ने दिया। और साथ कहा, फसदा भी अमरीका मा अलैका गबावतन, खुल कर बोलो तुम्हारे ऊपर कोई तंगी नहीं है, वबशिर खुश हो जाओ, वकर विदा कमीन का उयूना, और तुम खुश हो जाओ, तुम्हारी आंखें उससे ठंडी हो जाएं, तुम जो अल्लाह का काम है वो करो। ये एक मरतबा ना हुआ। उसके बाद देखिए, उसके बाद और एक मर्तबा अबू तालिब के पास कुरैश का डिलीगेट आता है, जमात आते हैं। ये बार जब आते हैं बिल्कुल अजीब बेवकूफ़ी के साथ आते हैं। आप सुनिए वो कैसे आते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फिर आए, और आते आते एक आदमी था वलीद बिन मुगैरा, उसका एक बेटा था, वो बेटे का नाम था उमारा। क्या नाम था? उमारा। बड़ा हैंडसम, हाँ, बड़े सीने वाला, 6 फुट कितने फुट का सीना होता है। कहा कि बड़ा खूबसूरत, लंबा खूबसूरत, उसे लेके आए। लेके आके बोलते हैं अबू तालिब को, अबू तालिब ऐसा करो, ये उमारा है, देखने में कितना खूबसूरत है, कितना हैंडसम है, कितना हाइट है, कितना खूबसूरत है, ऐसा करते हैं हम उमारा को आपको दे देते हैं, इसे भतीजा बना डालो, मोहम्मद को हमारे हवाले कर डालो। क्या डीलिंग रहेंगी, कुरैश से कुरैश, क्या उनका अकल रहेंगे। तो हाँ, ऐसे उन्होंने कहा। क्या कहा उन्होंने, देखिए, अरे अबू तालिब, ये कुरैश का सबसे खूबसूरत नौजवान है, आप उसे ले लें, आप उसे अपना लड़का बना लें, ये आपका होगा, आप अपने भतीजे मोहम्मद को हमारे हवाले कर दें। तो बात उन्होंने कही, तो साथ साथ कहा, हम उसे कत्ल करेंगे, आप अपने भतीजे को हमारे हवाले कर देंगे, हम उसे कत्ल करेंगे, और उसके बदले हम आपको एक दूसरा आदमी दे रहे हैं। अबू तालिब ने सुना, सुनकर कहा, कितना बुरा सौदा तुम्हारा है, कितना बुरा सौदा कर रहे हो, तुम लोग मुझसे कह रहे हो कि तुम अपना बेटा मुझे देते हो कि मैं उसे खिलाऊं पिलाऊं, भतीजा बना के रखूं, नौशा बना के रखूं, मेरे बेटे मोहम्मद को मुझसे मांग रहे हो कि उसे कत्ल करोगे। कसम खुदा की ये नहीं हो सकता, कौन इसे राजी होगा कि उमारा जाएगा नौशा बनकर जिएगा और मोहम्मद को देंगे तो लोग कत्ल कर लेंगे। आप समझ में आए कुरैश कितने बेवकूफ थे उस जमाने के। उन्होंने ऐसी बात कही, तो उस वक्त जो लोग वहां थे उन लोगों ने, नौफल बिन अब्द मुनाफ ने कहा कि अच्छी बात तो बोले वो लोग, मान लो ना। तो अबू तालिब ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ये चीज गलत है, तो ये भी चीज खत्म हो गई। अब सारी चीजें जब खत्म हो गई तो कुरैश के पास एक ही रास्ता था, जैसे फारसी में कहते हैं तंग आमद बजंग आमद, समझ में आया। फारसी जानने वाले कितने हैं, हाथ उठाओ, कोई नहीं जानते। पहले बोले थे फारसी पढ़ो तेल बेचो, मतलब कोई उसका ये नहीं था, लेकिन फारसी आज भी आप कोर्ट जाएं, पेशी, अदालत, हाँ, ये सारे फारसी अल्फाज हैं। तो फारसी में कहते हैं तंग आमद बजंग आमद,
आदमी जब तंग आ जाता है तो जंग पर आमदा हो जाता है, किसी मामले में वो तंग हो जाता है तो लड़ना शुरू कर देता है। तो कुरैश ने यह फैसला किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए। कितना बुरा फैसला उनका था। बोला कि न रहे बांस न बजे बांसुरी, बोला कि आखिरी शक्ल हमारी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या करें, कत्ल कर दें। तो यह फैसला उन्होंने किया। और हमजा, लेकिन ऐसा हुआ कि इस फैसले में, ये फैसला होना था लेकिन इस फैसले में दो, इसी मशवरे में दो अच्छी बातें हुई। इस्लाम के दो जयाले मुसलमान हो गए, एक हमजा रजी अल्लाह अन, दूसरे उमर फारूक रजी अल्लाह अन। वो दोनों सोच में पड़ गए कि आखिर अल्लाह के नबी से इतनी दुश्मनी क्यों है। इसी बीच एक और वाकया हुआ, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों में एक पूरा खानदान ऐसा था जो अल्लाह के नबी की दुश्मनी करता था। वो खानदान कौन कौन लोग थे? अबू लहब, अबू लहब की बीवी, क्या नाम था उसका, उम्मे जमील, उम्मे जमील, और बेटा उतैबा। पूरा खानदान अल्लाह के नबी का दुश्मन था। तो उतैबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और बोला, सूरह नजम की आयतें नाजिल हुई थी, वन नजमि इज़ा हवा मा वल्ल साहिबकुम वमा ववा। अरे, उसने कहा, उतैबा ने कहा कि इन आयतों का मैं कुफ्र करता हूं। उसके बाद क्या किया उसने, उतैबा ने अल्लाह के नबी का कुर्ता फाड़ा, अल्लाह अकबर, जिसमें अथर पर जो खमीज थी नबी की, सहाबा इकराम अल्लाह के नबी सल्लम के बाल, आपका लुहाब, उसे तबरुक समझते थे। तो उसने कुर्ता फाड़ा अल्लाह के नबी का और आपके चेहरे पर थूक दिया। गरचे के अल्लाह ने बचा लिया उस मुबारक चेहरे को, थूक उस पर नहीं पड़ा, लेकिन उससे कोशिश की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी बातें देखी, उसके उस तशद्दुद को देखा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर बद्दुआ की, क्या कहा, ऐ अल्लाह तेरे कुत्तों में से कोई कुत्ता इस पर मुसल्लत कर दे। क्या कहा अल्लाह के नबी ने, ऐ अल्लाह तेरे कुत्तों में से कोई कुत्ता इस पर मुसल्लत कर दे। अल्लाह के नबी की बद्दुआ थी, कबूल हुई। तो उतैबा अबू लहब का बेटा, वो लोग ट्रेडर्स थे, तिजारत करते थे, मक्के से बाहर जाते थे, शाम सीरिया इधर उधर जाते थे। तो कुरैश के साथ एक बार सफर कर रहा था, तो मुल्क शाम, शाम सीरिया की कंट्री में एक जगह का नाम है जरका, वहां पहुंचकर रात का वक्त हो गया। तो सारे लोगों ने पड़ाव किया, टेंट डाले, बोला रात में यही रहेंगे, सुबह जाएंगे। तो रात के वक्त शेर दूर से नजर आया, शेर ने चक्कर लगाया, काटा कूदा कुछ नहीं किया, शेर ने चक्कर लगाया। तो कहते हैं उतैबा ने देखा उसको, शेर को देखा, देखते ही उसने कहा, देखो मैं शाम में हूं, मैं शाम में हूं, सीरिया में हूं, लेकिन मोहम्मद ने मक्के में रहते हुए मुझे मार डाला। मोहम्मद मक्के में है, लेकिन अल्लाह ने उस बद्दुआ के असर कहां तक पहुंचाई है, शाम तक पहुंचाई है। अब लोगों ने देखा कि उतैबा पसीना पसीना हो गया है, उसे यकीन हो गया कि मोहम्मद की बद्दुआ कबूल हुई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लोगों ने क्या किया, उनके जो जानवर थे, ऊंट बकरे सब थे, और भी सारे लोग, अतराफ सारे लोग बीच में लाकर उतैबा को सुलाया। अगर शेर आया भी तो कैसे आना, पूरे ऊंट के पूरे इस पार करके, सारे लोगों को पार करके बीच में उतैबा के पास आना। लेकिन यहां उन्होंने लिखा कि लेकिन बीचों बीच उन्होंने उतैबा को सुलाया, लेकिन रात को शेर सुबह को फुलांता हुआ सीधा उतैबा के पास पहुंचा और सर पकड़कर जबह कर डाला, सर एक ही मरतबा खींच के ले गया। यह अल्लाह के नबी की बद्दुआ थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसीलिए कहते हैं कभी भी जो अल्लाह वाले हैं, नबी की सुन्नत पर अमल करने वाले हैं या वारिसीन नबी हैं, उनसे तआरुज़ नहीं करना चाहिए। हो सकता है उनके अंदर खामी हो, लेकिन उनकी दुआ अल्लाह ताला कबूल कर लेता है।
बद्दुआ भी कबूल करता है। कितने लोगों की कहानियां हमने सुनी जिन्होंने इमामों को सताया, बहुत बुरी मौत उनकी हुई, बहुत बुरी मौत। तो इसीलिए उलमा की कदर करें, अल्लाह वालों की कदर करें, सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने वालों की कदर करें। तो कहते हैं कि ये उतैबा का अंजाम था जो अबू लहब का बेटा था। इसी से उकबा बिन अबी मुआइत, जिसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर ऊंचड़ी डाली थी, उसके ताल्लुक से उन्होंने कहा कि उसने भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की हालत में थे, तो उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन को ऐसे रौंदा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें बाहर आ गईं, सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। देखा आपने कैसी तकलीफें नबी ने उठाई हैं। अल्लाह की रहमतें और बरकतें हों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो कुछ सवाल हैं, सवाल करें हम तो ठीक, देर है, ठीक है। तो इंशाअल्लाह बाकी बातें हम कल के दर्स में पढ़ते हैं, कुछ बातें हैं। और हमारे साथ ये पेज है 141 हमारे पास पेज है, ये पूरी किताब हमारे साथ है 653 पेजेस की। तो इसमें से हमने 141 पेज हमने ख़त्म किए हैं। तो हमारे साथ एक 10 मिनट या 45 तक का जो टाइम है सवालात और जवाबात का टाइम है, जो अब तक जो हमने कुछ बातें पढ़ी हैं। तो मैं चाहूँगा कि सवालात मैंने यहाँ लिख कर लाए हैं, मैं चाहूँगा कि 20 साल के अंदर के जो लोग हैं वो जवाब दें, 20 साल के बाहर के। तो आप देख, अगर आपकी उम्र 20 साल के अंदर है तो आप जवाब दें, 20 साल के बाहर के लोग तो माशाल्लाह, अगर ये लोग जवाब नहीं दे सकें तो फिर आपको इख्तियार है। तो ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास ये है कि जो लोग मक्के वालों ने देखा कि हाजी बाहर से आएंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को सुनेंगे, तो उन हाजियों को रोकने के लिए कुरैश ने क्या सोचा और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने सोची। मैं तफसील बताया, कैसे रोकेंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या नाम देंगे, ऐसे बहुत सारी बातें उन्होंने सोचा। लेकिन आखिर किस बात पर वो मुत्तफिक हुए, आखिर में किस बात पर मुत्तफिक हुए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से हम ऐसा बोलेंगे, कौन जवाब देंगे? ऐसा कैसा भाई, तो आसान पूछ रहा हूँ क्या, मैं आसान पूछ दे रहा हूँ। माशाल्लाह बारकल्लाह। तो आपको मालूम है कि मक्के के लोगों ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम क्या कहें, किसी ने कहा कि शायर, किसी ने कहा कि जादू, किसी ने कहा मजनून, किसी ने कहा कि फिलासफी। तो बाद में वलीद बिन मुगैरा ने कहा कि नहीं नहीं, हम बोलते हैं कि जादूगर है। कैसे जादूगर है, इनके जादू का असर ऐसे होता है कि बेटा बाप से जुदा हो जाता है, बीवी अपने शोहर से, शोहर अपनी बीवी से, ये जादूगर है, तो ऐसा जादू ये करता है। तो हमारे हजरत ने उसका जवाब दे दिया, अल्लाह उनको जजाए खैर दे। उसके बाद हमारे पास और एक चीज है, कुरान मजीद की एक आयत है, इन्नहु फक्करा वक़द्दर फ़क़ुतिला कैफ़ क़द्दर। ये आयत किस सूरत की है और किसके बारे में नाजिल हुई, सूरह मुद्दसर, आधा जवाब आया, किसके बारे में नाजिल हुई, जरा मुश्किल भी होना नहीं, तुम आसान रहे तुम। ये सूरा किसमें, उत्बानी और या अल्लाह, ये आयत किसके बारे में नाजिल हुई, आधा जवाब तो उन्होंने दिया, आधा जवाब बाकी है। सूरह मुद्दसर की आयत है या बड़े अहबाब कोई हाँ? नहीं अबू लहब नहीं, वलीद बिन मुगैरा, कौन वलीद बिन मुगैरा, उसके बारे में ठीक है। इसके बाद हम लोग आपसे कह रहे हैं कि अल्लाह के नबी सल्लम हज के जमाने में जो हाजियों को आते थे हाजी, तो सबसे ज्यादा जो फीसे फीसे लगा रहता था
उस जमाने में मक्के में कुछ मार्केट थे, तीन मार्केट के नाम हमने आपके सामने कहे हैं, उसमें से मिनिमम दो मार्केट के नाम आपको बोलने हैं, एक नहीं मिनिमम दो मार्केट वो मक्के के जो थे जहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावा करते थे, तबलीग करते थे, मिनिमम दो मार्केट के नाम। या अल्लाह शोएब बोली ना ओकाज हाँ दिल मचास और एक खैर दो बोला है एक बाजार ओकाल ओकाल दूसरा पटालम मार्केट है नहीं वैसा वो जमाने में था बाजार ओकाल जुलमजन्ना और एक मार्केट क्या था जुलमजन्ना ओकाल जुलमजास यानी ये मार्केट थे। तो इसमें ये जवाब भी आप ही दे दें कि इसमें सबसे ज्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे जो लगा रहता था वो कौन था अबू लहब। क्या बोलता था अल्लाह के नबी जो भी तबलीग करते पीछे पीछे ये जाता जाकर कहता कि झूठा है ये बददीन है ये बददीन है ये झूठा है ऐसी बातें बोलता था। ठीक है इसके बाद हमारे पास और एक चीज है मैं कम से कम तीन आपको बोलने हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर खदगन लगाने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बदनाम करने के लिए मुशरिकों ने चार पॉलिसी उसलूब इख्तियार किए। उसमें से कम से कम तीन आपको बताने पड़ेंगे कि दावत को बदनाम करने के लिए मुशरिकीन ने क्या क्या चीजें तरीके इख्तियार पहले तो उन्होंने जादूगर का वो तो है लेकिन महाजाराई के अलग अलग चार तरीके थे तो उसमें से तीन अगर आप कोई बता दें बच्चे वो तो नहीं जादूगर हो गया नहीं या, एक तो बोलते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावे का हंसी मजाक उड़ाते थे पागल बोलते थे और हाँ नहीं वो एक में पूरे में एक में आएगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बातों का हंसी मजाक उड़ाया पागल कहा या अय्युहल्लज़ी नुज़िला अलैहि ज़िक्र इन्नक लमजनून ये सारी बातें कही और भी कोई तीन तीन कम से कम बोल चार तो उसलूब है चार तरीके उन्होंने और मैं ये सवाल का जवाब मैं खुद बोल देता हूं ताकि समझ जाए एक तो इन्होंने जैसे कहा दावत का हंसी मजाक उड़ाया इकट्ठा किया दूसरा शुकू को शुबहात पैदा की अल्लाह के नबी की दावत में क्या करें दो चीजें उन्होंने ऐड की शुकूक और शुबहात पैदा किए झूठा प्रोपगंडा किया और तीसरी चीज कहा कि नबी की दावत क्या है ये वाकयात और अफसाने हैं जैसे पुरानी कहानियां हैं रुस्तम सहराब पुरानी स्टोरियां हैं वैसी। चौथी चीज सारी चीजें नहीं हो सकी तो सौदेबाजी पर आ गए बोला कि मोहम्मद ऐसा करो एक साल हम तुम्हारे खुदा की इबादत करते हैं एक साल तुम हमारे खुदा की इबादत करो। अब बोलो बेटा क्या वो चार चीजें एक जो आपने कहा नबी का दावत का हंसी मजाक उड़ाना नंबर दो शुकूक और शुबहात पैदा करना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत में क्या करना शुकूक और शुबहात पैदा करना नंबर तीन अल्लाह के नबी की दावत को वाकयात और अफसानों से करना कि ये स्टोरी है जैसे इंडिया में बहुत सारी किस्से कहानियां हैं और चौथी चीज सौदेबाजी से आ गई कि वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो किस्से कहानियां हैं। इसके बाद एक और चीज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बेटे थे उनका इंतकाल हुआ तो उस पर अल्लाह के नबी के एक दुश्मन ने क्या बात कही उस बेटे का नाम क्या था जिनका इंतकाल हुआ अब्दुल्ला पहले जिसका आवाज आ जाए अब्दुल्ला अभी आधा सवाल था तो अब्दुल्ला तो अबू लहब ने क्या कहा अब्दुल्ला का जब इंतकाल हुआ तो अबू लहब ने क्या उस पर ये कहा हाँ खुश हुआ तो क्या कहा वो तुम बोला कि अब तर नस्ल बुरीदा है अल्लाह के नबी की नस्ल क्या हो गई खत्म हो गई लड़के का इंतकाल हो गया अब्दुल्ला का इंतकाल हो अब जो है बेटियां हैं आदमी की नस्ल किससे चलती है
बेटों से चलती है, बेटियां तो दामाद आ जाएगा वो बेटियां चले जाएंगी, लेकिन बेटे जो होते हैं आप उसका बेटा पैदा होगा, आप दादा बनेंगे। नस्ल किससे चलती है? बेटों से चलती है, इसलिए अंबिया ने औलाद की दुआ की है। ठीक है, उसके बाद हमारे पास एक और चीज है, हमारे बच्चे जवाब देंगे, हम्मालतल हतब। इधर से किसी, इधर नहीं अबा, इधर से कोई जवाब देंगे, हम्मालतल हतब ये किसका टाइटल है और उसका नाम क्या है? अबू रहब की बीवी का, उसका नाम क्या है? उसका नाम बोलो बेटा, तुम बोलो। उम्मे जमील, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या बोल, जवाब देने वाले को हम क्या भी नहीं कर सकते, माशाल्लाह जवाब सही है, बारकल्लाहु फीक, बारकल्लाहु फीक, जवाब सही। तो हम्मालतल हतब ये अबू अबू और ये हमने सुना कि अबू लहब अल्लाह के नबी सल्लम को सताता ही नहीं था, लेकिन ऐसे मारता था कि आपकी एड़ियों में खून जम जाता था। कौन ये था? अबू लहब था। तो एक और चीज हमने सुना, और भी मुश्किल सवाल हमारे पास हैं, शायद हमारे बच्चे जवाब दे ना दें। तो कौन वो बदनसीब था, अल्लाह के नबी सल्लम जब सजदे में गए तो उसने ऊंट की ओझड़ी लाकर अल्लाह के नबी सल्लम के गर्दन पर डाल दी। इधर से 20 years 20 इधर से बोलना सर। तो कौन था बेटा वो? नहीं बेटा, वो जवाब उन्होंने, उकबा बिन अबी मुआयत। क्या है, कौन था वो? उकबा बिन अबी मुआयत, जो अल्लाह के नबी सल्लम सजदे में गए हैं तो ऊंट की ओझड़ी क्या किया उसने, अल्लाह के नबी सल्लम के सर पर। अच्छा, उन्हीं से हम और एक सवाल भी करते हैं, देखना नहीं भाई, बुक नहीं देखना। तो जीशान साहब से हम एक सवाल करते हैं, अल्लाह के नबी सल्लम के साथ जब ये हो रहा था तो उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लम के एक सहाबी वहां मौजूद थे, उनका नाम क्या है? नहीं नहीं बोलो, बोलो बोलो, कौन बोले? कौन बोले? माशाल्लाह, अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु। क्या बोलना वो, अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु। अच्छा, उन्हीं से हम और एक सवाल भी करते हैं, उस ओझड़ी को किसने निकाला अल्लाह के नबी की गर्दन पर से? फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने उस ओझड़ी को निकाला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे से सर उठाया सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम। एक सवाल हम कुछ मुश्किल करना चाहते हैं, कुरान मजीद की एक सूरत है, वैलुल लिकुल्लि हुमज़ातिल लुमज़ा अल्लज़ी जमअ मालहु वअद्दा यहसबु अन्न मालहु अखलदा। वैलुल लिकुल्लि हुमज़ातिल लुमज़ा, ये आयत किसके बारे में नाज़िल हुई? किताब में देखना या अच्छा, वैलुल लिकुल्लि हुमज़ातिल लुमज़ा, ये आयतें किसके बारे में नाज़िल हुई? जवाब नहीं है तो इंशाल्लाह हम दूसरी सब दूसरा करते हैं, वला तुति कुल्ल हल्लाफिन महीन, ये आयतें किसके बारे में नाज़िल हुई? तो ऐसा भी सवाल आगे आएगा, अब जब आप नेक्स्ट दर्स सुनेंगे तो इसका भी लिहाज करते हुए सुने। पहले उमैया बिन सल्त के बारे में, वैलुल लिकुल्लि हुमज़ातिल लुमज़ा, और वला तुति कुल्ल हल्लाफिन महीन, अखनस बिन शुरैक के बारे में। अच्छा, एक आसान सवाल हम कर देते हैं, फला सद्दक वला सल्ला, ये किसके बारे में नाज़िल हुई? फला सद्दक वला सल्ला, हाँ अबू जहल कौन बोले? माशाल्लाह, सही क्या? अबू जहल के बारे में, ना उसने सदका दिया ना उसने नमाज पढ़ा, अबू जहल के बारे में, फला सद्दक वला सल्ला। ठीक है, अम्मार इब्ने यासिर रजी अल्लाह अन्हुम, ये जो रजी अल्लाह अन्हुमा, इसमें अम्मार बेटा थे उनके अब्बा, अम्मार बिन यासिर यानी अम्मार बाप, उनके बेटा यासिर, उनकी माँ सुमैया यानी यासिर, यानी अम्मा, ये सारा जो खानदान था, ये सारा जो खानदान था
इसको कौन आदमी सताता था और सुमैया को किसने कत्ल किया रजी अल्लाह अन्हा? नहीं वाह, बोलो एक ही सवाल तीनों बोले हैं। कौन बेटा? अबू जहल। क्या उनको दे दिया जाए क्या बेटा? ओके, लेकिन वो जो शौक है नहीं, उस शौक का प्राइस है। अल्लाह बच्चे को इल्म दे और बरकत दे। अच्छा, और एक चीज हमारे पास सिख है, एक सवाल जरा मुश्किल है, ठीक है हम आपसे ये कहते हैं कि एक चीज है दार अरखम, बिल्कुल सुने ही नहीं, दार अरखम बिल्कुल सुने। अच्छा, नहीं जवाब दे सकते। अच्छा, एक सवाल हम आपसे करते हैं, सबसे पहले इस्लाम के वास्ते दुश्मन का खून बहाए सो कौन साहबी? कितने लोग जवाब दियो? साद इब्न अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु, जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम के नाम पर क्या है दुश्मन का खून बहाया, साद इब्न अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु। आखिरी सवाल हमारे पास है, या उससे भी आखिरी सवाल हम लोग कहते हैं कि असहमा एथोपिया का जो किंग था, उसके दरबार में जिन्होंने मुसलमानों की तरफ से नुमाइंदगी की, मुसलमानों की तरफ से उसके दरबार में उन्होंने तकरीर किया, उनका नाम क्या था? इधर से, इधर सामने से जाफर क्या? कौन बोले फर्स्ट? कौन बोला सामने से? कौन बोले? देवल, ये आखिरी है, आखिरी है, हो गया। ओके, इंशाल्लाह एक और सवाल भी उसे कर लेंगे। एक और सवाल भी है कि जाफर बिन तैयार रजी अल्लाह अन्हु ने कौन सी सूरत पढ़ी जिसकी वजह से, भाई अल्लाह बच्चों को भी मालूम है भाई क्या बोले कैसे बोला मैं 20 साल से नहीं बोलना। इंशाल्लाह नेक्स्ट हम लोग इसे ज्यादा पाबंदी के साथ करेंगे कि अंडर द 20 इयर्स कोई जवाब नहीं दें, तो हम और 5 साल भी कम कर ले सकते हैं, 15 साल ही कर लेंगे इंशाल्लाह। ओके, सुभानकल्लाहुम्मा रब्बना बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।